हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो मैं आज आपके लिए लाया हूँ डेस्क ऑर्गेनाइज़र विद फ़ोन डॉकिंग स्टेशन एंड विद मैनी अदर stuff which you can keep on this organizer like watch, keys and many other things. तो आइए इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं एंड देखते हैं फर्स्ट इम्प्रेशन क्या है। पूरी बबल रैपिंग की हुई है, लेट्स ओपन इट। I must say packing is very quite impressive, पूरी bubble wrapping के साथ। And then we have this plastic covering also with I guess the manual how to set up this docking station or the desk organizer. ये इसके पार्ट्स हैं। और ये इसकी मैनुअल दी हुई है साथ में। स्टेप 1, स्टेप 2, टोटल 9 स्टेप्स हाउ टू सेट अप दिस डेस्क ऑर्गेनाइजर। तो फ्रेंड्स, जैसे जैसे मैनुअल में दिया हुआ था वैसे वैसे हमने सेटअप कर दिया है। तो मैनुअल को साइड रख देते हैं एंड हियर यू कैन सी द डेस्क ऑर्गेनाइजर। इसका ये पार्ट निकल गया है, इसको दोबारा जोड़ देते हैं यहाँ पे। दिस इज द मोबाइल लॉकिंग स्टेशन ओवर हियर। Okay, this is the place where you can keep any of your stuff. This is the place where you can keep your wallet, your wristwatch, or your cards, or anything, charger, and anything which you would like to keep. Okay, this is the place where you can hang up your keys, and here you can see the gap. Here you can put up your wristwatch. Okay, I'll just show you in a while. So okay, first let's talk about the build quality. Build quality is average. It is not much sturdy and not that light also. जैसे कि इसके parts भी बीच में कुछ से निकल जाते हैं। वो इनके parts में एक वो कहते हैं ना hold, that is lacking somewhere. तो अभी के लिए तो मैं इसको जोड़ देता हूँ like this। अभी के लिए इसको साइड रख देते हैं। ओके, या सो इसको सेटअप करना बहुत आसान है, आपको मैनुअल की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। आप खुद ही 1 मिनट के अंदर इसको सेटअप कर दोगे। ओके, तो चलिए आइए इस पे एक एक करके हम इस पे आपको गैजेट्स रख के दिखाते हैं कि कैसा लगता है ये। तो देखिए सारा सामान मैंने यहाँ पर सेटअप कर दिया है। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे रिस्ट वॉच कैसे रिप्लेस हो गई है। मेरे दूसरे चीज़ों के लिए भी मेरे पास यहाँ पे जगह है। ऑन दिस स्लैब आई कैन कीप एनीथिंग यू वांट। अभी के लिए मैंने पेन और यहाँ पे अपनी फेविस्टिक रख दी है। उसके बिलो नीचे वाले शेल्फ में देखेंगे आई हैव केप्ट द कटर ओवर हियर एंड द adapter over here. Okay, and this is the mobile docking station. Okay, आप देख रहे हैं यहाँ पे चार्जर की भी चार्जिंग वायर की भी स्पेस दी गई है। यहाँ से वायर नीचे से जाके आप आराम से इसके पीछे से वायर निकल जाती है, then easily you can plug it. Okay, and yeah, another thing is that key holder you can see, आप यहाँ पे कीज भी डाल सकते हैं। Okay, the only negative aspect I have observed here is that जो चार्जिंग वायर है वो नीचे से आ रही है, बट यहाँ पे थोड़ी कम जगह है जिसकी वजह से तार जो है मुड़ रही है। तो इसको आप क्या कर सकते हैं, या तो आपको फ़ोन निकाल के, अगर आप फ़ोन निकाल दीजिए, वायर निकाल दीजिए, यहाँ से पीछे से वायर निकाल दीजिए, फ़ोन में वायर लगाइए, फ़ोन को यहाँ पे ऐसे उल्टा रख दीजिए। जिससे क्या होगा, आपकी चार्जिंग भी हो जाएगी एंड फ़ोन की वायर भी नहीं, चार्जिंग वायर भी आपकी नहीं मुड़ेगी।
सो दिस इज़ अनदर सॉल्यूशन। रेस्ट अगर नीचे थोड़ी जगह होती तो हम वैसे भी रख सकते थे। या तो अनदर नेगेटिव पॉइंट इज़ जैसे कि मैंने पहले भी कहा था, द बिल्ड क्वालिटी। स्टडीनेस कम है, थोड़ी और स्टडीनेस होती, थोड़ा और स्ट्रॉन्ग मटेरियल होता तो इट वुड हैव बीन मच बेटर। अपार्ट फ्रॉम दैट यहाँ पे काफ़ी जगह है, जैसे मैंने आपको दिखाया, आपका फ़ोन आ जाएगा, चार्जिंग वायर की यहाँ अंदर से स्पेस है, पीछे से आप चार्जिंग केबल निकल जाएगी आपकी। यहाँ पे आप अपना कुछ भी आइटम रख सकते हैं। यहाँ पे आपकी 2 से 3 रिस्ट वॉच आ जाएंगी। ये आपके की होल्डर्स हैं यहाँ पे अंदर की तरफ, 1 2 3 की होल्डर्स हैं यहाँ पे। कुछ भी टांग सकते हैं कीज़ के अलावा, जो आपको सही लगे। ओके, थैंक यू गाइस। अगर ये आपको पसंद आता है तो इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूंगा। यू कैन क्लिक ऑन द लिंक एंड परचेज दिस desk organizer with mobile docking station from Amazon. And thank you for watching this video. Do like, share and subscribe.